अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई विश कि आप सब खैरियत से हों और अपनी ज़िंदगी को खूब इंजॉय कर रहे हों। और अगर कोई तकलीफ़ या परेशानी में है तो अल्लाह ताला उसकी तकलीफ़ को दूर फरमाए, आमीन। जैसे ही सर्दी का मौसम शुरू होता है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब, बुखार, ये सब बीमारियां भी शुरू हो जाती हैं, जिससे सबसे ज़्यादा बच्चे, बूढ़े और ऐसे लोग जिनकी इम्यूनिटी कम होती है या ऐसे लोग जिनको एलर्जी का प्रॉब्लम होता है, सबसे ज़्यादा अफेक्ट होते हैं। तो ऐसी सूरत में जब मेडिसिन खाते हैं तो मेडिसिन खाने पर कुछ दिन ठीक रहते हैं, लेकिन इसके बाद फिर से ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, जो कि मज़ीद परेशानी और टेंशन की वजह बनती है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडीज़ लेकर आई हूँ, जिसके इस्तेमाल के बाद इंशाल्लाह ताला आपकी ये सब प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी और आपकी सर्दियाँ इंजॉय करते हुए गुजरेंगी और आप इन बीमारियों को टाटा बाय बाय कह देंगे। ना हो पाएगा, हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है, तुमसे ना हो पाएगा। इन रेमेडीज़ के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आप इनको लंबे अरसे तक ले सकते हैं। जैसे ही सर्दियाँ शुरू हों आप इनको लेना स्टार्ट कर दें। तो चलें अब हम रेमेडीज़ की तरफ चलते हैं। फर्स्ट रेमेडी के लिए हमें चाहिए अदरक का जूस। अदरक का जूस हमें चाहिए 2 टेबलस्पून। अब हम अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा ले लेते हैं, पहले इसको छील लेते हैं और फिर इसको कश करके इसका जूस निकाल लेते हैं। अदरक के बेशुमार फ़ायदे हैं। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कैंसर और हार्ट डिजीज़ से बचाते हैं। इसके अलावा इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये इन्फ्लेमेशन को कम करता है, कोल्ड, फ्लू और कफ से फाइट करता है। It gets confusing when you say you love me, when you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested. सेकंड चीज़ जो हमें चाहिए वो है शहद। शहद हमें चाहिए 2.5 टेबलस्पून। शहद को हम जूस में डाल देते हैं। शहद में स्ट्रॉन्ग एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल, एंटीवायरल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी ट्यूमर, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। शहद हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, ये ज़ख्मों को ठीक करता है, खांसी को ठीक करता है। It gets confusing when you say you. थर्ड चीज़ जो हमें चाहिए वो है काली मिर्च। काली मिर्च हमें चाहिए 1/4 टीस्पून। अब हम इसको भी इस कंटेनर में डाल देते हैं। काली मिर्च नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, साइनसाइटिस, रेस्पिरेटरी कैंसर और अस्थमा को दूर करती है, इन्फेक्शन के अगेंस्ट फाइट करती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये ब्रेन हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है और ये हार्ट के लिए भी बहुत अच्छी है। हमारी रेमेडी तैयार हो चुकी है। ये आप 1 चम्मच सुबह ले सकते हैं और 1 चम्मच रात को सोने से पहले ले सकते हैं। छोटे बच्चे जो हैं 1 साल से जो जिनकी एज कम है उनको आप सिर्फ शहद दें और 2 to 3 ईयर्स के जो बच्चे हैं उनको आप ये दें, लेकिन उसमें काली मिर्च और अदरक के जूस की क्वांटिटी कम कर दें और जो बाकी लोग हैं उनको आप एज़ इट इज़ दे सकते हैं। इसके अलावा कभी आपको लग रहा हो कि तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो आप इसको 3 टाइम्स भी ले सकते हैं। सेकंड रेमेडी के लिए हमें चाहिए ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल हमें चाहिए 1 टेबलस्पून। ऑलिव ऑयल में भी एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ होती हैं।
ये हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करता है। इसमें एसेंशियल फैटी एसिड्स होते हैं और ये हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा है। इसके साथ सेकंड चीज़ जो हमें चाहिए वो है हल्दी। हल्दी हमें चाहिए 1/4 टीस्पून। हल्दी एंटीऑक्सीडेंट की कैपेसिटी को इंक्रीज़ करती है। ये हमारे बॉडी के एंटीऑक्सीडेंट डिफेंसेस को बूस्ट करती है। इसमें भी एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटी माइक्रोबियल और एंटी एलर्जी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये खांसी और अस्थमा को ठीक करती है। ये एक नेचुरल पेन किलर भी है। कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। तो आप 1 चम्मच ऑलिव ऑयल में 1/4 टीस्पून हल्दी का डालेंगे और इसको हल्का सा मिक्स कर लेते हैं और इसी तरह इसको पी लेंगे। ये रेमेडी भी आप सुबह शाम 1-1 चम्मच ले सकते हैं। इन रेमेडीज़ से अगर आपको फ़ायदा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही था। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।